दोघं असे नाचताना की असं वाटतं की एकच माणूस हॅलो नंतर मारणं थांबवलं का? हो थांबवलं म्हणजे आधी मारत होता का? प्रेमाचा नंबर 1 ऍक्ट कसा झाला पाहिजे तर असा झाला पाहिजे दादा थोडं मागे अरे तुम्ही झालं ना लेडीज मध्ये इथे कसं झालं जेंट्स मध्ये या दुसरे बोलले ते हा कसं देते recently edit लई खाली आहे लक्ष्मीच्या पावरा चल रहे जावया रोतोय दे ना एक लापा चल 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 बे तू चल बे मोबाईल ठेव नाही जेव मग काय खाल्लंस एक चपातीच खाल्लीस भात पण खाल्लास काय भात करतो एवढा आवडला तुला बटर चिकन संपून टाकला तुम्ही बेबी बटर चिकन खतम किया तुम्ही फिश बनवली होती राजा राणी आता कोण खाईन राजा राणी अरे राजा राणी कोण खाणार होता जाऊ द्या नाही भेटत चल चला 15 मिनिटं बाहेर जेवत
कौन सा पिक्चर है ये? जब एक ग्रुप उसे मारने आता था तो दूसरा ग्रुप उसे रोकने आता था। मारने वाले से उसे रोकने वाले से। टीजर को एक आदमी के लिए पूरी एक आदमी के सामने पूरा है। इस कॉलेज को पिछले 3 साल से युवा सिर्फ एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट है ऐसा लगता है, लेकिन आज घटी इस घटना के बाद पूरे बेंगलुरु को पता चल गया कि आम काय माणसं आम्ही काय भोकाई विकायचं नाही का आम काय इन सब के अगेंस्ट स्ट्रिक्ट एक्शन लेना होगा। आपण इथं काय करणार किसी भी वजह से ये मैटर कॉलेज के बाहर नहीं जाना चाहिए। ते दाखवलं म्हणून तरी पण जे करायचं सुनिए एसपी सर, चला हम अपने हिसाब से उठा उठा तुला मी स्क्वेअर वाली चपाती बनवली. तुम्ही भाजी चांगली बनवली. अबा हां कोण खाणार? अरे वा. अरे सगळी खाऊन टाकलं बघणार नाही मी. चला बाबा, जो बदलाव घ्या. आठ दे, दोन साठ रुपये. मी दे. दोस्तों, क्या आप अपने मोबाइल में ये वाटर वॉलपेपर को सेट करना चाहते हो? ऊपर से पानी गिरेगा ना दोस्तों, आज जाऊंगे राजा राजा के.
एक नंबर कहता है देख फैसले से पहले मत करो, झगड़ा आगे मत बढ़ाओ। ये हमारा लास्ट ईयर है, क्यों अपनी इमेज स्पॉइल कर रहे हो तुम? युवा प्लीज लफड़ा मत करो, कॉलेज में गैंग वॉर शुरू हो जाएगा, सारे हॉस्टल स्टूडेंट्स को टारगेट करेंगे। I hate you. मैंने ये सब हॉस्टल स्टूडेंट्स के लिए किया। एक हॉस्टल स्टूडेंट होते हुए तुम्हारे साथ खड़े होने के लिए तुम मुझे ही ब्लेम कर रहे हो। पीसफुली भी हैंडल किया जा सकता था। मतलब उनके हिसाब से कॉम्प्रोमाइज करें, जो वो बोले वो सुने। तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट है तो मेरे लिए एजुकेशन। तुम्हारे साथ रहना बहुत मुश्किल है, मुझे रहना ही नहीं तुम्हारे साथ। चाहे लव हो या लाइफ हो, मुझसे कॉम्प्रोमाइज नहीं होता। ये तुम्हारे बोलने की आदत है। उसका वीडियो बनाया है पांच वीडियो वाला नो डिलीवरी बॉय का स्पोर्ट्स में हां सर कमेंट मध्ये वीडियो दे बोलता हूं आए आपने बगल में क्या कोई स्पेंड करके बहुत अच्छा किया, स्पेशली कोई युवा, उसकी वजह से हॉस्टल के स्टाफ स्टूडेंट्स दोनों हुआ करते थे। कबीर के दोस्त के सामने तुम लोग का जो में वॉर मार देना बच जाए। ये आने का मेरा ध्यान किधर है हीरो? अच्छी पर या जल परी पर? को आए हो? आपने थोड़ा सुझा के आ रहे हो, शर्म नहीं आ रही है क्या? कौन है वो? युवा सुना है उसको सपोर्ट बहुत है। वही लड़कों को सपोर्ट करता है क्या पढ़ाई कर रहा है वो? फाइनल ईयर स्टूडेंट दिन भर क्या करता है? कोई लवर है क्या उसकी? कितनी बार बोला है सिर्फ लोकल्स को सिखाना है, समझ नहीं आता क्या? ये लोकल और हॉस्टल का भेदभाव तुम अपने कॉलेज तक ही रखो, क्या मतलब? ये सब आर्ट के बीच में नहीं आना चाहिए। हॉस्टल स्टूडेंट्स को हर जगह टारगेट कर रहे हैं। युवा को कंट्रोल करने के लिए तुम भी उनका सॉफ्ट टारगेट हो, इसलिए तुम्हें बहुत ध्यान से रहना होगा। माता के दिए को कैसे तुम लोगों को कम कर जाते हैं क्या? बदतमीज के नीति। हाँ, मैं क्या सिखाने की जानू? मर्जी से आओ क्या नहीं, एक छोटे के लिए बैठी रहो। साढ़े 9 बज गए हैं, कहाँ अंदर सिखाने? हाँ, तुम्हें शिकायतें हैं, कभी भी इसके बारे में पॉजिटिव नहीं सोच सकते क्या? अरे छोड़ना, छोड़ना। देख लो ना, वो तुम्हारे माँ बाप असली जानते परेशान नहीं देंगे। युवा जब तुझे ड्रॉप करता था तभी क्या है ऐसे ही सुनाती थी। जब तुम्हारे पेपर के बारे में पूरे कॉलेज को पता चल चुका है। वो हॉस्टल में ही है, छोड़ना मत भाई उसे। घंटा छोड़ूंगा, हॉस्टल के लड़के लोग के सामने उसकी धुलाई करूंगा। आज के बाद हम लोकल लड़कों के सामने सब सलाम ठोकेंगे। मिस्टर मोहन, प्लीज ऐसा कुछ मत कीजिए। हॉस्टल के अंदर तो सारी पूरा पढ़ाई शुरू है। नहीं भाई, भाई लाइट हाउस के पास आ जाइए। भाई इधर को आगे दिखाई नहीं दे। इधर वो चाय की चुस्की ले रहा है।
खाल्ली भात खाल्लं भात जास्ती खाल्लं यहाँ तुम किधर आने आए हो? तो मालूम रहता है। बस बात करने के लिए आया था। सब बंडल वगैरह भी है। शरीफ कहाँ पे? मैं रुका हूँ। अपना करते रहते हो। देख, मिनिस्टर की गाड़ियाँ इधर से पास होने वाली है। कुछ भी उल्टा पुल्टा किया ना, चल आ रहा हूँ। देख चलो ऐसा, चल जा। इधर पुलिस है, कोई भी मेरा पीछा नहीं करेगा। काम खत्म करके फोन करूंगा, तब तक सब लोग इधर ही रुकेंगे। इसकी ऐसी हालत किसने की? इससे हमारे एरिया का फंसो है। इसके अलावा कहीं और खुला ना। Alright, Jimmy, let's see what's happening with your homework. A sheep? That is definitely not a sheep. What in the world? Okay, fish is right. The Eiffel Tower is red as well. Awesome.
चाहते हो हाथ में कट चढ़ाओ वरना ये तड़प के मर जाएगा। इसे एडमिट किसने किया? नहीं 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 मेरे को मत मार। नहीं। सीमा पर हाथ उठाने से पहले वो तेरा टारगेट था, लेकिन अब वो मेरा टारगेट है। हमारे तालाब में सिर्फ बली हुई मछलियां नहीं रहती, और अब वो इंसान भी रहता है। हमने यहाँ के लोकल डॉन को उम्मीद है कि उसके खिलाफ उसकी पूरी गैंग चाहिए। हाँ, सबसे बेहतर ये जगह भी हमारी और यहाँ चलेगी भी हमारी। अब एक जल्दी से उसका नाम बता, हम भी तो जाने। मुझ पर अटैक हुआ, तुम सब भी हो सकता है। रेहान के एंगेजमेंट में तुम सब उनके टारगेट रहोगे। अलर्ट रहना। चल एक सेक्रेटरी गर्लफ्रेंड को बनाना आसान नहीं है। क्या कर रहा है? दम मारने के लिए इतना सस्पेंस बनाया। अरे यार, मुझे तो टेंशन हो जाता, लगा कि कोई सीन हो गया। इसके सामने तो मारेगा तो अवॉइड तो करेगी ना। उसने ब्रेकअप इसलिए नहीं किया क्योंकि मैं कम ना होता, बल्कि इसलिए किया क्योंकि कुछ पता है। भाई वो लड़के हमें कैसे घूर रहे थे देखा? तो जब भी कोरोना तो नहीं लेकिन जगह फिक्स किया क्या? नहीं भाई, जल्दी बताओ। अगर कल तक जगह फिक्स नहीं हुई तो तेरा घर स्मशान बन जाएगा। नहीं भाई, कल तक पक्का फिक्स हो जाएगी। हॉस्टल के सभी लड़कों को एक जगह इकट्ठा करो, उसे सबके सामने मारूंगा। क्रॉस किया तो इरफान नहीं किया तो विदेश में गणेश भाई के साथ मिलके यूएस का भी अभी पूरा कॉलेज युवा को देख के डरता है। बाकी लोग में लफड़ा होने के बाद डर की मारे उसके बाइक के पास कोई गाड़ी नहीं लगा। सोचा था ये लोग अटैक करेंगे, पर यहाँ तो सब अटैच हो रहे चीयर्स शक्ति। चीयर्स ब्रो। तुम्हारा क्लास का है? हैं। अभी तो नहीं, थैंक्स। ब्रो, पी यार ब्रो। उससे कब तक बात के रखोगे यार? चिल मार ना ब्रो। तुझे बस क्या पीना है बोल, मैं लेकर आता हूँ। ए शेट्टी, थोड़ा इसे समझाया कर यार। जाके मैं बहुत समझदार बन गया। देख, वो लोग कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार है, लेकिन तुम नहीं हो। जो डर जाते हैं वही कॉम्प्रोमाइज करते हैं और मुझे डर नहीं लगता। गिफ्ट मिल गया तो लगेगा पॉकेट का खाने के लिए आए, कुछ तो देना पड़ेगा। एटलीस्ट ये भूखे तो नहीं चाहिए। क्या देखें? इतनी जल्दी लेके आए? बगीचा थोड़ी चाहिए था, एक बुके लाना था। क्या भाई, तुम्हें भी चाहिए क्या? ये नहीं चाहिए, दे देते का। तेरा वाला बुके तुझे कहने आ गया। ऐसा नहीं है, इतने कम टाइम में यही मैंने समझा करो प्लीज। चलो स्टेज पे चलो, चलो। अच्छा
Cheers. सिर्फ कुछ आगे करेंगे तब युवा नहीं है तो कैंडवा नहीं वो तो कोई Congrats. Congratulations. Thank you. अबे सारे टेंशन में गुरु है मुझे तो ये लगा कि तुम तो यही रखना शुरू कर दो। हम लड़ाई सिर्फ बैटल ग्राउंड में करते हैं दूसरों के फंक्शन में वो सब नहीं करते कि उन्हें प्रॉब्लम हो जाए मेरे दुश्मनों को एंगेज करने के लिए तुम्हारी एंगेजमेंट का फायदा नहीं होगा See you next week. Thank you. शेट्टी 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 बताइए सर। क्या बात है सॉरी वो मेरा फ्रेंड है शिवराज शेट्टी से क्या हुआ? कहाँ चला गया था बात क्या है? चल निकल दे इतनी जल्दी क्यों? फील्डिंग लगानी है ठीक लगानी है? लेकिन बोल रहा है। एक बेटे बस बेटी यही रहेगी कल आकर लेकर जा ये सब कुछ होता नहीं अगर तू वहाँ उस पार्टी में ड्रिंक नहीं करती तो अब यहाँ पेपरों की तरह खड़ी है टीचर्स के क्या हुआ ठीक है भाई और ड्रॉप कर दो आदत नहीं चाहिए हम चले जाए तुम आ जाओ मैं छोड़ देता हूँ तो तुम हमें फॉलो कर रहे थे तुम्हें जो फॉलो कर रहा था मैं उसे फॉलो कर रहा था बॉयफ्रेंड हो तो तुम्हारे जैसा ब्रेकअप के बाद प्यार कम हो जाए चलेगा केयर कम भी होनी चाहिए अगर मैंने एक बार किसी लड़की को कमिट कर दिया फिर चाहे वो लड़की मुझे छोड़ दे या चला दे, उसके साथ बुरा हुई मैं कभी नहीं चाहूंगा अगर लड़की खुशकिस्मत हुई तो शादी होगी